ब्रोंडिएक्स सिरप एक कॉम्बिनेशन कॉफ सिरप है। इसमें 3 मुख्य एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, क्लोरफेनिरामिन मैलेट, डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड और फिनाइलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड। ये सिरप ड्राई कॉफ, सूखी खांसी और कॉफ के साथ होने वाले कुछ एलर्जी या कोल्ड सिम्टम्स जैसे नेजल कंजेशन, बंद नाक, स्नीजिंग में रिलीफ देता है। क्या करता है? डेक्स्ट्रोमेथोफेन कॉफ सप्रेस करता है, मतलब दिमाग के कॉफ सेंटर पर असर करके खांसी का अर्ज कम करता है। क्लोरफेनिरामिन एक एंटीहिस्टामिन है, एलर्जी से होने वाले सिम्टम्स, छींक, रनी नोज, वाटरी आईज कम करता है। फिनाइलेफ्राइन एक डिकंजेस्टेंट है, नेजल पैसेजेस में स्वेलिंग को कम करके नाक बंद होना या कंजेशन को रिलीव करता है। कब इस्तेमाल कर सकते हैं? इंडिकेशंस: ब्रोंडिएक्स सिरप का इस्तेमाल ज्यादा नीश के हालातों में होता है। सूखी खांसी, ड्राई बटा अनप्रोडक्टिव कॉफ, एलर्जी या कॉमन कोल्ड के साथ खांसी, नाक बंद होना, नेजल कंजेशन, रनी नोज, छींक, आंखों से आंसू अगर कॉफ के साथ हो। ब्रोंडिएक्स सिरप से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, हर किसी को नहीं, लेकिन संभावना है। मुख्य साइड इफेक्ट्स: नींद आना बटा ड्राउजीनेस, मुंह, नाक या गेल का सूखापन, ड्राइनेस, थोड़ी चक्कर सी, डिजीनेस, ब्लर्ड विजन, कभी कॉन्स्टिपेशन, थ्रोट ड्राइनेस, रेस्टलेसनेस। सावधानी चाहिए अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग कर रही हैं, डॉक्टर से पूछ कर ही लें। अगर आपने कुछ सर्टेन मेडिसिन्स जैसे माओ इनहिबिटर्स, कुछ एंटीडिप्रेसेंट्स या साइकियाट्रिक ड्रग्स ली हो पास्ट 14 दिनों में। अगर आपको ग्लोकोमा, यूरिनरी प्रॉब्लम्स, एनलार्ज्ड प्रोस्टेट या कोई सीरियस लंग डिजीज जैसे एस्थमा, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, कॉप्ट है। अगर खांसी के साथ बहुत ज्यादा म्यूकस, बालगम हो, ड्राई कॉफ जैसा नहीं, तो या फार्मासिस्ट डॉक्टर से पूछना चाहिए। ओवरडोज या मिसयूज से बचना चाहिए, ज्यादा डोज लेने से नींद लग सकती है, सख्ती, कंफ्यूजन, हैल्यूसिनेशन, सीजर्स जैसे सिम्टम्स भी हो सकते हैं।